हाय गाइस, जय हिंद। कैसे हो यार? खुश रहना है टन टनाटन मलाई मार के। तो यार मेरे पास आज लासा के पपिया है, मस्त झकास एकदम। ठीक है, लासा के पपिया है। लासा छोटी ब्रीड है ना, लासा, उसके पपी आए हैं। एक मेल है और एक फीमेल है, दो ही पपी है। ठीक है, दो ही है, एक मेल है एक फीमेल है। मस्त पपी है यार, एकदम मस्त है। आगे वीडियोस फोटो डाल दूंगा, देख लेना। जिस किसी को भी लेना है फटाफट कॉल कर लेना भाई को। ऑनर का नाम है विजय राज। ऑनर का नाम है विजय राज, रायबरेली उत्तर प्रदेश। विजय राज ऑनर का नाम है। ये अवेलेबल है रायबरेली में, उत्तर प्रदेश में। ठीक है, लासा की पपी है यार, मस्त झकास पपी है, एकदम मस्त है। दिल खुश हो जाएगा पपी देख के। ठीक है, ऐसे ऐसे पपी लाता हूँ मैं यार आप लोगों के लिए, आप लेते नहीं हो तो ले लेना यार, जिस किसी को भी लेना है। और डिलीवरी के चक्कर में मत पड़ना यार, खुद जाना भाई के घर, देखना और ले लेना। ठीक है, बहुत मस्त पपी है, एकदम बढ़िया पपी है। तो प्राइस वाइज भाई ही बता देगा। उनका कांटेक्ट नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, विजय भाई। ठीक है, उनका कांटेक्ट नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जो भी प्राइस की बात करना है उनसे ही कर लेना, पैसे वैसे की बात उधर करना, वीडियो इधर है, पैसा उधर है। ठीक है, और भी कुछ इंक्वायरी करना है, जो भी पूछना है आप उन्हीं से पूछ लेना। और अच्छे पपी आप ले सकते हो, एक मेल और एक फीमेल, दो ही बच्चे हैं। और बस अपना ध्यान रखना, अपने डॉग का ध्यान रखना भाई, है ना। अभी मौसम चेंज हुआ है, डॉग का ध्यान रखना है। कोई डॉग उल्टा सुल्टा ना खाए और बीमार हो जाता है डॉग इससे। ठीक है, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है भाई। ठीक है, तो ले लेना भाई। लासा के पपीज़ अवेलेबल है रायबरेली उत्तर प्रदेश में। ऑनर का नाम है विजय राज। 3 मंथ्स की पपी है ये। ठीक है, 3 मंथ्स की पपी है, बहुत शानदार पपी है। एक मेल है एक फीमेल है, तो ले लेना भाई। ठीक है, तो चलिए गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म करते हैं। देखते रहिए आपका अपना फेवरेट चैनल शिव गणेश डॉग हाउस। जय हिंद, नमस्कार।